जय भगवान तुम्हारी जय हो। सियापत रामचंद्र भगवान की जय, पवन सुत हनुमान की जय। जय जय श्री राधे श्याम। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजिर बिहारी। दीन दयाल बिरद संभारी, हरौ नाथ मम संकट भारी। अब प्रभु कृपा करो यही भांति, सब तज भजन करूं दिन राति। जय श्री राम। कोटौ बदन नहीं बने बरनत, जग जनन शोभा महा। सकुचहि कहत सुत शेष सारद, मंद मत तुलसी कहा। छवि खाने मात भवान गवनी, मध्य मंडप शिव जहाँ। अब लोक सकै न सकुच, पद पद कमल मन मधुकर जहाँ। सुन अनुशासन गणपति, पूजे शंभु भगवान। को मुन सुने असंशय करे, जन सुर अनाथ जिय जान। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। मंगल भवन मंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजिर बिहारी। बोल जय सिया राम। की आज्ञा से शिव जी और माँ पार्वती मंडप में जब पहुंच गई, उनकी शोभा की, उनकी सुंदरता की कोई बखान नहीं कर सकता। बहुत सुंदर लग रहे हैं ये जोड़ी। फिर उन मुनियों के आशीर्वाद से पंडितों ने उनके दोनों के पाणी ग्रहण कराए, पूजन करवाया। सब विधि विधान से उनके फेरे पड़े। असी विवाह के विद सुत गाई, महामुनि सो सब करवाई। गए गिरीश कुश कन्या पानी, मनई समर्पण जान भवानी। पानी ग्रहण जब कीन महेशा, यह हर से तब सकल सुरेशा। वेद मंत्र मुनिवर उच्चरहि, जय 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 शंकर सुर करहि। बाजहि बाजन विविध विधाना, सुमन भ्रष्ट नव भई विधि नाना। हर गिर जाकर भयो विभाऊ, सकल भुवन बर राउ छाऊ। दासी दास तुरग रथ नागा, जैनु बसन मन वस्तु विभागा। अन्न कनक भाजन भर जाना, दाइज दीन न जाए बखाना। शिव भोले पार्वती जी का विवाह संपन्न हुआ। शिव भोले पार्वती का विवाह संपन्न हुआ। राजा हिमांचल ने दासी दास घोड़ा हाथी रथ नाना प्रकार के दहेज, बहुत सारा दहेज दिया और पाणी ग्रहण करके अब माता पार्वती को विदा की तैयारी करते हैं। दाइज दियो बहु भांति पुण्य कर जोरे, हिम भूधर कयो। का देव पूरन काम शंकर चरण, पंकज गए रहो। शिव कृपा सागर सुसर कर, संतोष सब भांति कियो। पुण्य गहे पद पाथोज, पहना प्रेम पर पूर नहीं हो। नाथ माँ मम प्राण मम, कर ग्रह किंकरी करो। क्षम्यो सकल अपराध अब, हो प्रसन्न वर देव। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु तो दशरथ अजिर बिहारी। फिर राजा हिमांचल ने भोलेनाथ के पैर पकड़ लिए और कहने लगे, हे प्रभु आप तो अंतर्यामी है, मैं आपको क्या दूं, मेरे पास कुछ नहीं है। भोलेनाथ ने अपने ससुर को संतोष कराया सब बात से। फिर मैना रानी बोली कि मेरे को अपराध क्षमा करो, मैंने आपको बहुत अपशब्द कहे हैं। क्योंकि भोले बाबा ने जब अपना रूप असली दिखाया तभी तो मैना रानी बहुत सच्चा गई। राजा जैसे बहुत खूबसूरत सूरत दिखाया उनने। पहले भूत प्रेत थे तो मैना रानी डर गई थी, इसलिए अपशब्द बोले थे। अब मैना रानी बड़ी खुश होकर पैर पकड़ के खड़ी हैं कि हे प्रभु मुझे क्षमा करो, मैंने आपको पहचाना नहीं, आप तो अंतर्यामी हैं, आज सारे जगत के प्रभु हैं। और भोलेनाथ मंद मंद मुस्कुरा रहे हैं और अपनी माता मैना को भी संतोष कर रहे हैं, कह रहे हैं आप चिंता ना करो। वो कह रही हैं ये गिरजा मेरी प्राण की प्यारी है प्रभु, आप इसको ग्रह कंकरी आपको स्वीकार करो, इसकी कुछ गलती हो जाए तो उसको क्षमा कर देना।
बोल सियापत रामचंद्र भगवान की जय, पवन सुत हनुमान की जय। जननी बहुर मिल चली, उचित आशीष सब काहू दई। फिर बिलोकत मात तन तब सकी, ले शिव पै गई। जाचक सकल संतोष शंकर, उमा सहित भवन चले। सब अमर हर्षे सुमन वर्ष कृषान, नभ बाजे बजे। चले संग हिमवंत तब पहुँचा बने अति हेतु, विविध भांति परितोष कर, विदा कीन वृषकेत। सियावत राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। माता मैना ने अपनी पुत्री पार्वती को बड़े प्रेम से हृदय से लगा लिया है, गोद में बिठा लिया है और बड़ी शिक्षा दे रही हैं। बेटा, नारी धर्म है पति की पूजा, उनके चरणों में ही तुम्हारा सुख है। आप अपना सुख कभी मत देखना, पति का ही सुख देखना। और हर तरीक़ा से मैना पार्वती को समझा रही हैं, चरणों में पकड़कर फिर रोती हैं और उनको विदा करने के लिए सारी जितनी उनकी सखियां हैं, जिनकी उनकी जितनी नारी जाते हैं, सब आशीर्वाद दे रही हैं और पार्वती को विदा कर रही हैं। तब भोले बाबा पार्वती को लेके भोले बाबा कैलाश पर्वत की तरफ चले हैं। तुरंत भवन गए गिरिराई, सकल सहल पर लिए बुलाई। आदर दान विनय बहुमाना, सब कर विदा कीन्ह मुबाना। जबई शंभु कैलास आए, सुर सब निज निज लोक सिधाए। जगत मात पितु शंभु भवानी, तई सिंगार न कहु बखानी। करई विविध विध भोग विलासा, गणन समेत बसई कैलासा। हर गिरजा बिहार नित गयहु, ऐ विपुल काल चल गयहु। भोले बाबा पार्वती को लेकर कैलाश चले जाते हैं। तो कैलाश चले जाते हैं और वहाँ पर जाके माता पार्वती का श्रृंगार करते हैं, ऐसा श्रृंगार जिसका कोई वर्णन नहीं कर सकता। नित्य नए कैलाश पर्वत पर नित्य नए बसंत खिलते हैं और आहार विहार करते हैं। गनों के समय कैलाश पर बस रहे हैं। तब जन तारक असुर समर जय मारा, आगम निगम प्रसिद्ध पुराना। सन्मुख जन्म सकल जग जाना, जग जान सन्मुख जन्म कर्म प्रताप पुरुषार्थ महा। तई हेतु मैं वृष के हेतु सुत कर चरित संक्षेप ही कहा। ये उमा शंभु विवाह, जो नर नार कही लेगा वही। कल्याण काज विवाह मंगल, सर्वदा सुख पावई। चरत शंभु गिरजा रमन, वेद न पावहि पार। बरने तुलसीदास किम, अतिमत मंद गंवार। सियावत राम जय राम। स्वामी कार्तिकेय जी का जन्म होता है। प्रताप महान पुरुषार्थों का सारा जगत जानता है, इसीलिए मैंने बृहस्पति शिव जी के पुत्र का चरित्र संक्षेप में कहा है। कार्तिक जी का जन्म संक्षेप में कहा गया है। शिव पार्वती के विवाह को, इस कथा को जो स्त्री पुरुष मन लगा के सुनते हैं और कहते हैं, उनके सारे काम हमेशा बनते हैं। कल्याण के कार्य और विवाह आदि मंगलों में सदा सुख पाती है। गिरजापति महादेव का चरित्र समुद्र के समान अपार है, उनका अपार भेद भी नहीं पाती हैं। तब अत्यंत मंद बुद्धि गंवार तुलसीदास और हम जैसे कहाँ कह पाते हैं। जो भोलेनाथ का विवाह का संक्षेप में जो वर्णन करते हैं, कार्तिक जी का संक्षेप में वर्णन किया है। भोले बाबा और उमा का विवाह जो गाया है, उससे सबका कल्याण होता है और विवाह आदि मंगल कार्य होती हैं। जो भोले बाबा के विवाह को प्रेम पूर्वक गाते हैं, सुनाते हैं और सुनते हैं। शंभु चरित सुन सरस सुहावा, भरद्वाज मुने अति सुख पावा। बहुलाल सा कथा परवाड़ी, नैन नीर रोमावल ठाड़ी। प्रेम विवश सुख आव न बानी, दशा देख हर से मुनि ज्ञानी। अहो धन्य अब जन्म सुनीसा, तुम्हें प्राण सम प्रिय गौरीसा। शिव पद कमल जिनन रति नाही, राम ही ते सपने न सुहाई। बिन छल विश्वनाथ पद नेहु, राम भगत कर लक्षण एहु। शिव सम को रघुपति व्रतधारी, बिन अगित जी सती असनारी।
पनु करे रघुपति भगत दिखाई, कौशिक समरा में प्रिय भाई। प्रथमई में कई शिव चरित, बूझा परम तुम्हार। सुच सेवक तुम राम के, रहित समस्त विकार। सिया बज राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। मंगल भवन मंगलहारी, प्रभु सुरत रथ अजर बिहारी। मैंने पहले ही शिव जी का चरित्र कहकर तुम्हारा भेद समझ लिया है। तुम श्री रामचंद्र जी के पवित्र सेवक हो और समस्त वेदों दोषों से रहित हो। भरद्वाज मुनि ने भगवान भोलेनाथ को ये कहा, मैं जाना तुम्हारे गुणशीला, कहो सुनो अब रघुपति लीला। सुन मुनि आज समागम तोरे, कह न जाए जस सुख मन मोरे। रामचरित अति अमित मुनीसा, कह न सकई सत कोट अहिसा। ततिप जता सुत कहूँ बखानी, सुमिर गिरा पति प्रभु धनु पानी। शारद दार नार सम स्वामी, राम सूत्र अंतर जामी। जय पर कृपा करहि जनु जानी, कबीर अजर न चावहि बानी। प्रणव सोई कृपाल रघुनाथा, वर्णौ विशलता सुगुन गाथा। परम रम्य गिरवर कैलासु, सदा जा शिव निवासु। सिद्ध तपोधन योगी जन, सुर किन्नर मुनि वृंद। बसहिता सुकृति सकल, सेवई शिव सुख कंद। सिया बज राम जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। जा पर कृपा राम की होई, ता पर कृपा करे सब कोई। अब प्रभु कृपा करो ऐ भांति, सब तज भजन करूं दिन राति। याज्ञवल्क्य जी मुनि ने जब पूरे शिव विवाह की चर्चा पूरे विस्तार से संक्षेप में कार्तिक जी का जन्म भरद्वाज जी को सुनाया, तो भरद्वाज जी बहुत प्रसन्न हुए। अति प्रसन्न होकर कहने लगे कि ये आज मैंने बहुत सुख पाया है। याज्ञवल्क्य जी बोले कि मैंने तुम्हें देख लिया है, तुम्हारा प्रभु श्री भोलेनाथ में, श्री राम जी में बहुत ज़्यादा प्रेम है, इसीलिए अब मैं तुम्हें शिव जी रघुनाथ जी की अच्छी भक्ति है, व्रत धारण करने वाले हो, मैं तुम्हें और लीला सुनाता हूँ। मैंने पहले शिव जी का चरित्र कहकर तुम्हारा भेद समझ लिया है। तुम रामचंद्र जी के पवित्र सेवक हो और समस्त दोषों से रहित हो। मैंने तुम्हारा गुणशील जान लिया है। अब मैं रघुनाथ जी की लीला कहता हूँ, सुनो। हे मुनि सुनो, आज तुम्हारे मिलने से मेरे मन में जो आनंद हुआ है वह कहा नहीं जाता है। हे मुनीश्वर, रामचरित्र अत्यंत अपार है, 100 करोड़ शेष जी भी उसे नहीं कह सकते। तथापि जैसा मैंने सुना है वैसा वाणी के स्वामी प्रेरक और हाथ में धनुष लिए श्री रामचंद्र जी का स्मरण करके सरस्वती जी कठपुतली के समान है, और अंतर्यामी स्वामी श्री रामचंद्र जी सूत पकड़कर कठपुतली को नचाते हैं। सूत्रधार है, अपना भक्त जानकर जिस कवि पर वे कृपा करते हैं उसके हृदय रूपी आंगन में सरस्वती जी को नचाया जाता है। उन्हीं कृपालु रघुनाथ जी को मैं प्रणाम करता हूँ और उनके निर्मल गुणों की कथा कहना आरंभ करता हूँ। कैलाश पर्वत में श्रेष्ठ और बहुत ही रमणी के वहाँ शिव पार्वती सदा निवास करते हैं। सिद्ध तपस्वी योगीगण देवता किन्नर मुनि कैलाश पर्वत पे पार्वती और शिव भोलेनाथ अच्छे से बसती है और सदा निवास करते हैं और सुखपूर्वक रहते हैं। सिद्ध तपस्वी योगीगण देवता किन्नर मुनियों के समूह उस पर्वत पर रहते हुए सब बड़े पूर्ण आत्मा हैं और आनंद कंद श्री महादेव जी के सेवा करते हैं, उनके भक्त हैं। बोलो भोलेनाथ की जय, माता पार्वती की जय। शिव विवाह संपन्न हुआ।